तो भाइयों, मैं रास्ते से जा रहा था, तभी मुझे एक रोल्स रॉयस कार दिखती है। तो मैं उसे लेकर रोहित भाई के पास आता हूँ और रोहित भाई को 50 लाख में बेच देता हूँ। और मैं पैसों को लेकर सीधा ट्रैक्टर के शोरूम पर आता हूँ और यहाँ से एक ट्रैक्टर ट्रॉली को खरीद लेता हूँ और ट्रैक्टर ट्रॉली को लेकर सीधा खेत पर आता हूँ और ट्रॉली में गेहूं को लोड कर देता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और ट्रैक्टर को लेकर जा ही रहा था, तभी ट्रैक्टर कीचड़ में फंस जाता है और काफी मुश्किल के बाद ट्रैक्टर बाहर निकल भी जाता है। और मैं बाजार पहुंचने वाला ही था, तभी पुलिस वाला मुझे रुकवा के कहता है कि नंबर प्लेट कहाँ है, और वो ट्रैक्टर को पकड़ लेता है। सब्सक्राइब।